कैसे देखिए। अपना नाम बताइए। राम अवतार। और कहाँ से आ गए आप? लालगंज से। लालगंज आजमगढ़ से। जी जी। क्या परेशानी थी आपको? सर हमको खांसी आ रही है। कब से खांसी आ रही थी? करीब करीब 3 साल हो गया। 3 साल से। इलाज कहाँ कराया आपने? इलाज तो सर कई जगह करवाया, लेकिन बीएचयू में 2 साल से रेगुलर चल रहा था। रेगुलर? जी, 1 साल एलोपैथ, 1 साल वो आगे। अच्छा अच्छा। और ये लगातार खांसी फिर भी आपकी जा नहीं रही थी? नहीं सर। और फिर जैसे यहाँ के बारे में पता चला कि बिना दवा के इलाज के बारे जी, में, तो कैसे फिर ये इधर आना हुआ? अभी क्या मतलब ने आपको बिना दवा के इलाज किया? जी। करीब लगभग मुझे लगता है 25 दिन आपकी जी, टेस्ट जी। की हुई होगी, जी, कम जी। नहीं हुआ होगा, जी। 25 दिन का हुआ है। जी। अभी कितना फर्क लग रहा है आपको? काफ़ी फर्क है। दिमाग से 80%। 80% जी, आज की डेट में। जी। तो उसमें क्या दिक्कत होती खांसी में? जैसे कि आप बता रहे थे कि मैं बोल नहीं पाता था। जी, जब मैं व्हाट्सएप में कुछ कहना चाहता था अपनी बातें, जी जी। तो आधी बातें हो पाती थी, आधी नहीं होती, तो खांसी शुरू हो जाती तो थी। मेरी बात अधूरी रह जाती थी। और जैसा कि आप बताया कि लगभग 24 घंटा वो खांसी रहती करीब करीब, और फिर रात में तो बहुत दिक्कत होती थी। रात में बहुत दिक्कत मैं समझिए बैठ के बिताना होता था। बैठ करके बिताना जी, होता जी। था। और पहले इधर जब आप आए तो बहुत सारा खांसी, आपको बहुत सारी खांसी आ रही, बहुत दिक्कत थी जी, जो जी। खांसी, और ये हुआ कि बिना दवा खाए। फिर ये अभी लोग पूछेंगे आपसे कि ये बिना दवा के इलाज कैसे संभव है, तो क्या बताएंगे इस न्यूरोथेरेपी के बारे में? नहीं, ऐसा है डॉक्टर साहब ने, मैं तो खुद भुक्तभोगी हूँ। अच्छा जी, कहने वाली कौन सी बात है? जी जी जी। ये सुनिए। और आपको 3 साल से लोग देख भी रहे होंगे, एकदम एकदम पूरा मोहल्ला जान रहा होगा जी, खांसी जी। आ गई। ऐसा डॉक्टर साहब बीच में मैं जब गया था ना, जी। 1 हफ्ते के लिए घर गया था, जी। तो लोग ये सुन के मुझे देखने आए कि बिना मेडिसिन के और ट्रीटमेंट इनका चल रहा है। अच्छा जी। बिना दवा के ठीक हो रहे हैं। जी जी। और उस समय मेरी स्थिति कम से कम मान के चलें कि 45-50% में ठीक था। जी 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 जी। तो लोग पूछे हमसे कि अरे यार, आप कैसे बता रहे हैं बिना दवा के? बिना दवा कुछ पिलाते नहीं, कुछ खिलाते नहीं कि? तो बस जी, नसों द्वारा वो ट्रीटमेंट हमारा होता है। जी जी जी। मतलब विश्वास ही लोगों को हो रहा था। हो ही नहीं रहा था। नहीं, एकदम कतई नहीं। ये मतलब संभव है, जी, खांसी का भी इलाज हो कतई सकता है। विश्वास है नहीं। तो यार दवा तो खिलाते होंगे, लेकिन आप बता नहीं रहे हो। हमने कहा सर, हमने कहा चोरी चोरी खिलाते ना? जी जी जी, आप बता नहीं रहे होगे। जी जी जी। तो हमने कहा कि ऐसा नहीं है, मैं सही बता रहा हूँ। और अभी तो मैं इस बार 50% पे आ रहा हूँ ना, अगली बार आऊँगा तो 100% होके आऊँगा। जी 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 जी। मैंने कहा ठीक है। जी जी। तो यही अब चैलेंज है उनके सामने कि दिखा दूं कि नहीं, मतलब मैं 100% बिना दवा के, विदाउट मेडिसिन, विदाउट कोई उस तरह की हाँ, बिना कोई दूसरे चीज नहीं। सबसे बड़ा चीज़ कि सर हमारे यहाँ बीएचयू माना जाना वो है। जी जी जी। और लोग यार, जब बीएचयू 2 साल ट्रीटमेंट चला, आप नहीं ठीक हो पाए, जी जी। तो यहाँ कैसे संभव है? जी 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 जी।